जय श्री कृष्ण, राधे राधे। मैं बना रही हूँ आमी और अंगूर की खट्टी मीठी लौंजी। तो मैंने इन दोनों चीज़ों को अच्छे से धो लिया और मैंने एक आमी लिया है और ऐसे लंबे टुकड़ों में छील के नहीं है, कट कर लिया है। ऐसे टुकड़े चाहिए हमने और दोनों चीज़ों को मैंने कट कर लिया। फिर तेल गर्म हो गया, उसमें मैंने हींग, मेथी दाना, एक खड़ी लाल मिर्च और सौंफ को डाल दिया और अच्छे से पका लेंगे। और उसके बाद में मैंने आमी को डाल दिया और एक गिलास मैंने पानी डाला। उसके बाद में मैंने सादा नमक, काला नमक, कलौंजी को डाल दिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया और मेरे आमी पक चुके हैं। 5 मिनट के लिए मैंने पका लिया था, चाकू से देखा तो पक चुके हैं। उसके बाद में मैंने गुड़ को डाल दिया, गुड़ को अच्छे से मेल्ट करके नहीं, थोड़ा सा मैंने चीनी डाला। तो फिर मैंने अंगूर को भी डाल दिया और अंगूर को 5 मिनट के लिए पका लिया था। और मैंने चाट मसाला और कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल के नहीं फिर से थोड़ी देर पका लिया था और मेरी खट्टी मीठी आमी की लौंजी बनके तैयार है। और मैंने गरम मसाला, धनिया पाउडर भी डाल दिया है और देखो मेरी कितनी अच्छी बनी है। और एक बाउल में मैं खा लेती हूँ। आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कैसी लगी आप लोगों को मेरी आमी की लौंजी। और लौंजी बन के मेरी तैयार है।